हेलो फ्रेंड्स, देख सकते हो कोल्डेक्स सोडा मशीन का गैस वाला पॉपकॉर्न कार्ट चलता फिरता गैस का पॉपकॉर्न कार्ट है, जिसके अंदर हेवी 4 व्हील दिए गए हैं। चलते फिरते कहीं भी पॉपकॉर्न का बिजनेस कर सकते हो। यहाँ पे होल्ड हैंडल दिए हैं पकड़ने के लिए। मशीन के अंदर 500 ml का केटली दिया हुआ है। 500 ग्राम पॉपकॉर्न जो है इसमें बन सकता है। मशीन कैपेसिटी है 1 घंटे में आपको ये 20 से 25 किलो पॉपकॉर्न बना के रेडी कर देगी। मशीन बहुत ही शानदार क्वालिटी का पूरा स्टेनलेस स्टील में पूरा मशीन बनाया गया है। मशीन के अंदर यहाँ पे आपको मिल जाता है कैश ड्रॉवर। मशीन के अंदर कैश ड्रॉवर आपको दिया गया है। उसके अलावा यहाँ पे आपको मिल जाता है मशीन के अंदर स्टोरेज, जहाँ पे आपका जो है एलपीजी सिलेंडर यहाँ पे आप रख सकते हो। उसके अंदर भी लॉक सिस्टम दिया हुआ है। बहुत ही शानदार क्वालिटी के व्हील मशीन में इस्तेमाल किए गए हैं। यहाँ आपको मिल जाता है एक्स्ट्रा स्टोरेज स्पेस, जहाँ पे आपका आइटम्स, आपके कप वगैरह रख सकते हो। तो इस तरह का पॉपकॉर्न मशीन खरीद के आप भी आपका पॉपकॉर्न का बिजनेस शुरू कर सकते हो चलता फिरता। थैंक यू फॉर वॉचिंग कोल्डेक्स सोडा मशीन।